हेलो जी, मेरा नाम सुहेब है एंड आई गेट टू ट्रैवल लॉट टू फाइंड पीस एंड एडवेंचर एंड दिस इज़ अ स्टोरी अबाउट वन ऑफ दोज एडवेंचर्स। लेकिन कहानी के आगे बढ़ने से पहले आपका कुछ लोगों से मिलना ज़रूरी है। हाँ तो भाई, सुबह उठो, गेट रेडी, पैक योर बैग एंड स्टार्ट द जर्नी विद योर फ्रेंड्स। But where's the adventure in taking a normal road? So we decided to take a little detour. और इसके बाद जो हमने किया वो ज़रूरी नहीं है कि आप भी करें, बिल्कुल ज़रूरी नहीं, बल्कि ना ही करें तो ज़्यादा अच्छा है। थोड़ी सी ऑफ रोडिंग और हाइकिंग के बाद वी अराइव्ड एट द एंट्रेंस ऑफ अ केव। केव के अंदर गए तो वी सॉ थाउजेंड्स ऑफ बैट्स फ्लाइंग एंड हैंगिंग ऑन द वॉल। लेकिन अंधेरा ज़्यादा होने की वजह से आई वाज़न्ट एबल टू मेक अ वीडियो, बट आई डिड मैनेज टू टेक अ लॉन्ग एक्सपोजर शॉट। और रॉक क्लाइंबिंग की जगह हमें मिल जाए और हम ना करें, ऐसा थोड़ी होता है। एक गलती एंड यू आर अ डेड मैन। और ऊपर के सीन्स कुछ ऐसे थे। After having a death-defying adventure, we got back on the road to continue our journey to Umbrella Waterfall. और रोड ट्रिप पे कुछ अनएक्सपेक्टेड ना हो तो मज़ा नहीं आता। और क्या मैंने आपको बताया कि मेरे दोस्त बॉक्सर हैं? एक घंटा और सफ़र करने के बाद वी फाइनली अराइव्ड एट द अम्ब्रेला वाटरफॉल। लेकिन वाटरफॉल तक पहुंचने के लिए यू नीड टू हाइक डाउन अ लिटिल। और साथ में एक दोस्त को लाजमी ले जाना।
इतनी दूर आए और शदीद ठंडे पानी में नहाए नहीं, तो भाई इतनी दूर आए क्यों? नीचे हैक करना तो आसान है, लेकिन वापस ऊपर जाना बहुत मुश्किल है, बट नॉट फॉर अस। आफ्टर एन एग्जॉस्टिंग डे अगर आपको ये सीन देखने को मिल जाए तो भाई पैसे पूरे।